अमेज़न का जंगल दुनिया के 9 ममालिक तक फैला हुआ है, जिसमें सरे फहरिस्त ब्राज़ील है। इसका कुल रकबा 55 लाख मरबा किलोमीटर पर मुहित है, जबकि पाकिस्तान का रकबा 7,95,000 मरबा है। अमेज़न एक यूनानी लफ्ज है जिसका मतलब लड़ाकू औरत है। जमीन की 90% ऑक्सीजन सिर्फ अमेज़न के दरख्त और पौधे पैदा करते हैं। दुनिया के 40% जानवर, चरिंद, परिंद, हशरातुल अर्ज़ अमेज़न में पाए जाते हैं। यहाँ 400 से ज़ायद जंगली कबायली आबाद हैं। इनकी आबादी का 55 लाख के करीब बताया गया है। ये लोग 21वीं तखमीना सदी में भी जंगली स्टाइल में जिंदगी गुजार रहे हैं। इसके कुछ इलाके इतने घने हैं कि वहां सूरज की रोशनी नहीं पहुंच सकती और दिन में भी रात का समा होता है। यहाँ ऐसे जहरीले हशरातुल अर्ज़ भी पाए जाते हैं कि अगर किसी इंसान को काट ले तो वो चंद सेकंड में मर जाए। अमेज़न का दरिया पानी के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है, जिसकी लंबाई 7,000 किलोमीटर है। दरियाए अमेज़न में मछलियों की 30,000 इकसाम पाई जाती हैं। अमेज़न के जंगलात में 60% जानदार ऐसे हैं जो अभी तक बेनाम हैं। यहाँ की मकड़ियाँ इतनी बड़ी और ताकतवर होती हैं कि परिंदों तक को दबोच लेती हैं। यहाँ फलों की 30,000 इकसाम पाई जाती हैं। मुहिमजो और माहिर हयातियात अभी तक इस जंगल के महज 10% हिस्से तक ही जा सके हैं। अगर आप अमेज़न के घने जंगलात में हों और मूसलाधार बारिश शुरू हो जाए तो 12 मिनट तक आप तक बारिश का पानी नहीं पहुंचेगा।